अचानक बहुत अधिक सर्दी जुकाम हो गया है तो घबराने की कोई बात नहीं है। एक्यूप्रेशर में इसका एक बहुत ही अच्छा इलाज है जिससे आप बहुत जल्द ही इस पे काबू पा सकते हैं। हमारे इंडेक्स फिंगर पर ऊपर वाले जॉइंट से थोड़ा सा नीचे, जहाँ पे मैंने ये ब्लू डॉट लगाया है, आपको डॉट नहीं लगाना, इस पर प्रेशर दीजिए और ब्यूल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट इस पे चिपका दीजिए। ये पॉइंट आपको अपने दोनों ही हाथों में मिलेगा, इसलिए पॉइंट को दोनों हाथों में लगाइए। और लगाने के बाद आप देखेंगे कि आधे से 1 घंटे के अंदर ही आपके जुकाम काफ़ी हद तक काबू हो गया है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।